सर सबसे पहले एक मिनट, सबसे पहले ये बताओ कि अब करेंगे कैसे, दो नंबर है बाय यूजिंग दीज इंस्ट्रक्शंस। सर एक नंबर को एक्युमुलेटर में पहले लोड करवाएंगे सर, फिर उसके ऊपर ऐड ऑपरेशन लगा के दूसरे के साथ ऐड कर देंगे एंड देन रीस्टोर टू वैल्यू टू मेमोरी। देखो मैंने आप लोगों को सिमुलेटर भेजा है, उसको जावा इंस्टॉल करो, ठीक है, और सिमुलेटर एक एप्लीकेशन है जो जावा बेस्ड एप्लीकेशन है, तो इसलिए जावा आपको इंस्टॉल करनी पड़ेगी। ये कमिंग जो भी हमारा सैटरडे आएगा, ठीक है, उस दिन मैं ज्यादा नहीं सिर्फ टाइम दूंगा, आपको 30 मिनट्स दूंगा, इससे ज्यादा नहीं होगा, 30 मिनट से कम ही होगा, बस मैंने आपको डेमोन्स्ट्रेट करवाना है कि आपने कैसे जो प्रोग्राम्स हैं वो करते हैं, ठीक है ना, उसके ऊपर उस सिमुलेटर को कैसे प्रोग्राम करने वो मैं आपको क्लियर कर दूंगा एडवांस। उसके बाद तो ये है कि प्रोग्राम बनाने हैं तो बस उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करने हैं, बस जो हमारा काम है प्रोग्राम बनाने का ही है, बस इम्प्लीमेंट फिर हो जाएगा, ठीक है ना। सो नो, अभी मैं आपको एक प्रोग्राम बता देता हूँ कैसे हमने करना है, ठीक है। Okay, addition of 2 8-bit number by using assembly language. Firstly, we suppose this is our memory. The answer is no. This is our memory. The address is starting from 2000. Suppose starting from 2000. 2000 यहाँ तक कोई भी address हो सकता है हमारा, और ये वाला जो address है ये हमारा है 2501. So this is from 2501. We divide this memory into two parts. This part is used for storing program, and this part is used to store data or operand. You can say operand. Okay. From 2000 address onward, we will store our program. Okay. And 2501 onward, these locations we use to store operands. Operand means, now here we want to add two numbers. So we need two numbers. Let us suppose it is 01 and 02 in hexadecimal. These two numbers are in hexadecimal. Okay. So 01 and 02 is the are the two numbers which are stored on location 2501. Let us suppose at 2501 we will store 01, and at location 2502 we store 02, and 2503 we will store result. Okay, we will store addition of two numbers. ये बात तो आपको clear है, हमने क्या किया, we have a memory, that memory is divided into two parts. From 2000 onward we will store our program, means we will store our instructions. Here we will store our instructions. Okay, from 2501 memory location onwards, we will store operand or result. Operand or result. But here we have a program that is addition of two numbers. For performing addition of two numbers, we require two numbers. Let us suppose we have 01 is the first number and 02 is the second number. Yeah. ठीक है, तो इसके बाद द इंस्ट्रक्शन द प्रोग्राम विच फॉर एडिशन ऑफ टू नंबर इज एल एक्स आई एच 2501 एच। ओके, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन इज मूव ए कॉमा एम, क्लियर। नेक्स्ट आई एन एक्स एच, ये देखो क्या है, अब ये फर्स्ट इंस्ट्रक्शन देखो एल आई एक्स एच, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस इंस्ट्रक्शन, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस इंस्ट्रक्शन, एल एक्स एल मींस लोड, एल मींस लोड, एक्स मींस रजिस्टर,
peer. Register. I means init. Okay. L means load. X means register peer. I means immediate. And H is the one of the register, one of the general purpose register. The meaning of this instruction is, देखो ये हमारी क्या है, immediate है. So this means the content given in the instruction, we use that content immediate. So this means 2501, we will load 2501 in the HL register here. What will be the output of this instruction? The output will be, suppose initially this is our LH register here. When we execute, when the processor execute this instruction, so this will give output like this, 01 and 25. Okay? Yeah. This is lower 8 bit, 01 stored in a register L, 25 higher 8 bits, which is stored in H register. Because whenever we use a 16 bit data or 16 bit address, we use register pair for storing that content in 8085 microprocessor. So, ये जो हमारा program है ना, this is based on 8085 microprocessor. ये 8085 microprocessor के base के ऊपर, इसके ऊपर basis है. ये programming उसमें होगी 8085. ठीक है? तो this is our address. ये हमारा क्या है? Address. This is our address 2501. That is the address 2501. Okay? तो ये किसका address है? First operand 01 operand कहाँ पर पड़ा है? 2501 location के ऊपर हमने रखा. Clear? Yes sir. Okay, 2501 के ऊपर हमने क्या करा है? First number रखा है. अब इस number को हमने accumulator में move करवाना है. So accumulator में move करवाने के लिए हमें memory का address चाहिए था. हमने क्या किया? Memory का address जो है हमने store कर दिया HL register पे. Know the meaning of this instruction LXIHA to load 2501 in HL register here. The output of this instruction will be this. Okay. 25 stored in HL register, in H register, 01 stored in L register. Means lower 8 bits stored in L register, higher 8 bits stored in HL register. Hame kya hai? Hame ye wala address mil gaya memory ka. Clear? Hame 2501 address मिल गया. 2501 address मिल गया. कहाँ पर मिल गया? HL register पे आता है. Now the next step is to move this number 01 in accumulator. In accumulator. So for this purpose we will use the instruction move A comma N. What will this instruction will do? This instruction move the content of memory to the accumulator A. Now we have to access the memory. Memory का address कहाँ से मिलेगा हमें? HL register pairs. HL में क्या है? 2501. So we will access 2501. Okay, we will address 2501 memory location and read the first operand of memory, that is 01, and store it to the accumulator. Accumulator की value क्या हो जाएगी? 0. After executing of this instruction, the value of accumulator will be 01. देखो सिंपल सी बात है, हमारे दो नंबर हैं, हमने दोनों नंबर मेमोरी में स्टोर किए हुए हैं. फर्स्ट नंबर हमने 2501 पर लिखा है, सेकंड नंबर 2502 के ऊपर लिखा है. हमारे पास कोई ऐसी इंस्ट्रक्शन नहीं है जो इन दोनों को मेमोरी में पड़े पड़े नंबरों को हम एडिशन कर दें. वी हैव नो सच इंस्ट्रक्शन. ऐसी हमारे पास कोई इंस्ट्रक्शन नहीं है. So, इसका मतलब क्या है कि हमें क्या करना पड़ेगा? फर्स्ट नंबर को हमें पहले क्या करना पड़ेगा? एक्यूमुलेटर में लेकर आना पड़ेगा. ठीक है, सेकंड नंबर हम सिर्फ मेमोरी से ही लेंगे, दोनों को ऐड करेंगे और रिजल्ट फिर एक्यूमुलेटर में स्टोर कर. ठीक है, और एक्यूमुलेटर की वैल्यू को हमने क्या करना है? फिर मेमोरी में स्टोर कर. क्लियर? एक बार मैं आपको करवा दूं सर, फिर एक बार रिवाइज करूंगा. So output of this instruction LXI H2501 is to load 2501 in HL register here. Now the next instruction is move A comma N. This means this the meaning of this instruction is to move the content of memory to accumulator register. So we have to
मूव द फर्स्ट ऑपरेंड इन द एक्युमुलेटर. फर्स्ट ऑपरेंड हमने क्या कर लिया, एक्युमुलेटर में स्टोर कर दिया. द नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन इज INXH. आई थिंक ये आपने पता नहीं अभी पढ़ी नहीं है मेरे ख्याल से, लेकिन द मीनिंग ऑफ दिस इंस्ट्रक्शन इज IN मींस इंक्रीमेंट. IN मींस इंक्रीमेंट, X means register pair. So H is the one of the register. ठीक है ना? This means increment the register pair HN. जब ये instruction execute होगी ना, ये instruction की output क्या आएगी? वो क्या करेगी? HL register pair में जो content पड़ा है, उसको by one increase करेगी. So what is in HL register pair? We have 2501. Content in HL register pair. So this instruction will increment the content of HL register pair by 1. So we will get 2502. And what is 2502? It is the memory location of second operand. 2502 is the memory location of the second operand, that is 02. Clear? So the next instruction is add m. ये तो आप लोगों ने पढ़ी हुई है. Add m मैंने भी आपको करवाई है. What is the meaning of add m? Add memory to accumulator. Yes. This will add. Suppose this is memory and we have in memory we are currently pointing to this location 2502 and the content on this location is 02. So here we write memory is equal to 02, accumulator is equal to 01. Now add M. This means add the content of memory with the content of accumulate. The memory ke content kya hai? 02 hai. Wo memory se le lenge. Accumulator ke content kya hai? 01 hai. So add them 03. And this will stored in accumulator register. 03 result जो आया हमारा कहाँ पर store हो जाएगा? Accumulator में जाकर store होगा. तो ये इसका काम. Add M क्या करेगा? देखो ये जो एक बार याद रखना कि 8085 microprocessor में total we have 74 instructions. तो उन instructions के अलावा हमारे पास कोई instruction नहीं है. उन instruction को use करके ही हमने programs करने. अपनी मर्जी से हम कोई भी सिंटैक्स नहीं बना सकते. क्लियर? अपनी मर्जी से हम कोई भी सिंटैक्स नहीं बना सकते. जो सिंटैक्स हमारे पास है, जो इंस्ट्रक्शन हमारे पास है, वही यूज करेंगे. और उनको कैसे हमने इंप्लीमेंट करना है डेटा के ऊपर, तो वो हमें सोचना पड़ेगा. जैसे अब देखो C++ में ये प्रोग्राम करते तो बहुत ईजी था, इट इज वेरी इजी. बट अब असेंबली लैंग्वेज में करना है तो हमें क्या पता होना चाहिए? देखो कि हमें पहले सारा कुछ हमारे माइंड में होना चाहिए कि हमें दो नंबर चाहिए, वो मेमोरी में स्टोर होंगे, ऐसे हमने मेमोरी में रखे होंगे. तो अगर हम मेमोरी में दोनों को ऐड करें, ऐसी कोई हमारे पास इंस्ट्रक्शन नहीं है 8085 में, सो वी कैन नॉट ऐड दिस टू नंबर इन द मेमोरी. ठीक है, कैसे हम कर सकते हैं? इसके लिए हमें क्या, हमें ये पता है कि हमारे पास एक इंस्ट्रक्शन है एड एम. व्हाट डज इट मीन? दिस मींस add the content of accumulator with the content of memory and store the result in accumulator. हाँ भाई ये हमारे पास instruction है, ऐसे हम इस program को कर सकते हैं. But उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि एक number को पहले accumulator में लेकर आना पड़ेगा. So we will move the first operand. हाँ इससे पहले क्या है, हमें यहाँ पर जो यहाँ पर first number पड़ा है 01 2501 is the memory location of this operand. हमें सबसे पहले ये लोकेशन चाहिए मेमोरी जहां पर हमारा फर्स्ट ऑपरेंड पड़ा. तो हमें पता है हमने क्या किया है कि 2501 लोकेशन के ऊपर हमने फर्स्ट ऑपरेंड स्टोर किया हुआ. तो हमने क्या किया, ये वाला जो एड्रेस है ना 2501 को हमने क्या कर दिया, एच एल रजिस्टर पेयर में लोड करवा दिया. ठीक है, तो हमने क्या किया, फिर उसके बाद हमने क्या किया कि इस एड्रेस के ऊपर जो डेटा पड़ा है, ऑपरेंड पड़ा है, उसको हमने मूव करवा दिया एक्युमुलेटर. ठीक है, हमने क्या किया, एक्युमुलेटर में मूव करवा लिया. नाउ तो मेमोरी से हमने डेटा लेना है तो हमें मेमोरी का एड्रेस भी तो चाहिए जहां पर ये फर्स्ट ऑपरेंड पड़ा है. तो ये एड्रेस कहां से प्रोसेसर लेगा, एच एल रजिस्टर 2501.
जो हमने पहले ही लोड करवा दिया। तो इस लोकेशन से हम क्या करेंगे, 01 रीड करेंगे मेमोरी से एंड वी विल मूव इट टू द एक्युमुलेटर रजिस्टर। ओके, नेक्स्ट वी इंक्रीमेंट द कंटेंट ऑफ एचएल रजिस्टर। व्हाई वी इंक्रीमेंट द कंटेंट ऑफ एचएल रजिस्टर हियर, बिकॉज़ आवर सेकंड ऑपरेंड इज ऑन मेमोरी लोकेशन 2502। So that's why we have to increment the content of HL register pair. हमें next location को पर जाना है, हमें second operand चाहिए, तो second operand कहाँ पर पड़ा है? 2502 location को पर पड़ा है। But we हमारे पास कौन सी location है? 2501 है। हमने क्या किया? उस location को by one increment कर, 2501 कर, 2502 कर दिया। Now we are pointing to second operand, that is 02. फर्स्ट नंबर हमारा कैलकुलेटर में आ गया, सेकंड नंबर हम मेमोरी से ले लेंगे। हमें पता है ये इंस्ट्रक्शन क्या करती है, ऐड द कंटेंट ऑफ मेमोरी विद द कंटेंट ऑफ एक्युमुलेटर। तो हमने क्या किया, दोनों नंबर को ऐड कर दिया। रिजल्ट हमारा कहां पर स्टोर हो गया, कैलकुलेटर में स्टोर हो गया। नाउ द नेक्स्ट थिंग इज आफ्टर कंप्यूटिंग द एडिशन ऑफ टू नंबर्स वी हैव टू स्टोर द रिजल्ट। नाउ अब देखो, अब हमने क्या करना है, no we want to store result to memory from accumulator, accumulator to memory में हमने result store करना है। अब सोचो हमारे पास हमने ऐसी कौन सी instruction की थी that will store the result of accumulator on memory, कौन सी instruction थी, anyone? Yes students, group one की instruction है, data transfer की instruction है। What will be the instruction which store the content of accumulator to the memory? Yes. Load accumulator. No. मैंने आपको बताया था load हमेशा ही memory से होगा। Yes. तो हमने memory में करना है, data भेजना है। So yes, any students? तमन्ना? Move memory to register. Sir, SDA, store accumulator. SDA. Yes. What is this instruction? This means store the content of accumulator to memory. अब memory में कहाँ पर store करना है हमें? हमें memory की location देनी पड़ेगी, जहाँ पर हम data store करना चाहते हैं। So we will give 2503 is the memory location where we will store our result. So after executing this result, the content of accumulator will be stored on memory location 2503. Yeah. And next and last instruction of the program is call. This is machine group key instruction hai ye. Call and the meaning of this instruction is called and the meaning of this instruction is to stop. मतलब इसके आगे हमारा program नहीं, क्या call? देखो बहुत simple है, हमने देखो क्या करना है, दो number की addition करनी है, दो number को हमने क्या किया, memory में store कर दिया, memory location 2501 onward हमने जो memory location use की है वो operand और result store करने के लिए use की है। At memory location 2501, we have first operand, 2502, we have second operand, and the location 2503, we will use to store the result. Okay, so firstly, we need this location 2501. So we have to load this location 2501 in HL register pair by using this instruction LXIH 2501. Yeah. So this instruction will load 2501 in the HL register pair. हमें memory location मिल गई। अब इस location से data हमने क्या करना है? Read करके accumulator में भेजना है। For that purpose we have memory से हमने data लेना है, तो इसलिए हमने ये instruction use किया। हमारे पास एक instruction है move a comma m. This will move the content of memory to the accumulator register. Accumulator में क्या आ जाएगा? 01 आ जाएगा। Okay, next second operand, that is on memory location 2502. For that purpose, we have to increment the content of HL register here.
Now currently in HR register here we have 2501. By incrementing by one, the content of HR register here we will get 2502. No, now we are pointing to this memory location 2502. Yeah, जिसके ऊपर हमारा क्या पड़ा है? Second operand पड़ा है. Now we have instruction add M, which add the content of accumulator with the content of memory and store the result in accumulator. ये instruction क्या करेगी? Accumulator के contents लेगी और memory के contents लेगी, दोनों को add करेगी, result accumulator में store. Yeah? Now we have to store the content of accumulator on memory. Okay. For that purpose, we have instruction STA. That means ST means store, A means accumulator. So this means store the content of accumulator on this memory location 250. Next is all means stop. आगे हमारा कोई प्रोग्राम instruction नहीं है. हमारा ये प्रोग्राम लेन पर स्टॉप. ठीक है? यस. अब बताओ मुझे इसमें कोई डाउट है? नहीं पता चला. अब देखो तो आपने कुछ नहीं करना, ये प्रोग्राम अब बन गया. अब इस प्रोग्राम को क्या करना, बस सिमुलेटर के ऊपर रन करना है बस. अब ये मैंने जो मेमोरी लोकेशन बोली ना, ये कहीं पर मैंने यूज भी किया. अब देखो अब क्या है ये जो हमारी इंस्ट्रक्शन है LXIH, अब इन सब इंस्ट्रक्शन का क्या होगा? एक कोड होगा, हेक्साडेसिमल कोड. ठीक है? तो LXIH का जो कोड होता है वो होता है 21. 21 इज द हेक्साडेसिमल कोड फॉर LXIH. जब मैं ये कोड 8085 किट को प्रोवाइड करूंगा ना, उसमें जो इंसर्ट करूंगा ना, तो 8085 प्रोसेसर जो है ना, उसको पता चल जाएगा कि 21 कोड आया, उसने कौन सी इंस्ट्रक्शन चलानी है, LXIH. अगर मैं इसका कोड कुछ और होगा, इसका कोड है MOV A, M, 7E. जब मैं 7E कोड प्रोसेसर को दूंगा ना 8085, उसको पता चल जाएगा ये वाली इंस्ट्रक्शन MOV A, M. INXH का जो कोड होता है, उसको होता है 23 होता है. Add M 86. STA 32 और halt का 17. ये कोड किट में इंसर्ट करते हैं, बट इन सिमुलेटर वी डोंट नीड टू इंसर्ट दिस कोड. सर STA, एक्सक्यूज मी सर, सर STA का कोड कितना है? 32. यस सर. एक्सक्यूज मी, 32 के साथ ये एड्रेस भी स्पेसिफाई करना पड़ेगा. यस सर. यहां पर 21 के साथ ये वाली लोकेशन भी स्पेसिफाई करनी पड़ेगी. Yes sir. कोड के बीच 21 के बाद आएगा 01, फिर आएगा 25, उसके बाद आएगा 7E, फिर 23, then 86, then 32, and उसके बाद 03, then 25, और लास्ट कोड इज 76. सर एक्सक्यूज मी. हां जी सर. ऐसी जड़ी वैल्यू की है जिन्हों आप ऐड कराना, दो वैल्यूज नो ऐड कराना है सर, वो पहले दिया मेमोरी दे विच इनिशियलाइज यूजर देगा, यूजर देगा. वो प्रोग्राम जब लिखोगे ना उसी में आप देखोगे. यस सर. जब प्रोग्राम दोगे ना उसी में देखोगे. सर क्यों बताऊंगा, सारा कुछ बताऊंगा कैसे देखोगे. सर जैसे अभी हमने किया है कि हमने पॉइंट किया एक मेमोरी लोकेशन को और वहां से हमने डाटा उठा लिया. देखो ये हमने ज़ूम कर लिया है कि 22501 हमने एक लोकेशन ज़ूम कर ली है, इसको हम इसको इन फ्यूचर 2501 के ऊपर हम अपना फर्स्ट नंबर रखेंगे, 202 के ऊपर हम सेकंड नंबर रखेंगे. 250 देखो, दो एडिशन ऑफ टू नंबर्स है तो दो ही नंबर, दो ऑपरेंड्स हो गए, थर्ड हमारा रिजल्ट होगा. तो 2503 लोकेशन के ऊपर रिजल्ट स्टोर कर, कि हमने अज्यूम कर लिया पहले से ही अपने माइंड कि ये लोकेशन हम यूज इस पर्पस के लिए यूज. अब मैंने अज्यूम कर लिया कि 2000 ऑनवर्ड ये कोड मैंने स्टोर करने शुरू स्टार्ट कर दिया, तो ये मैंने अज्यूम कर लिया. यस सर. और एनी स्टूडेंट और कोई डाउट हो, ना पता चला हो तो बताओ. यस. चलो अब ये नेक्स्ट प्रोग्राम करके बताओ, अगर नहीं कोई डाउट. सबट्रैक्शन ऑफ 28 बिट, 28 बिट नंबर की सबट्रैक्शन करके बताओ क्या
कैसे करो? You have 5 minutes. Do 8-bit number की subtraction करनी है. बहुत इजी है. अगर एडिशन का आपको पता चल गया ना, सब्ट्रैक्शन तो आप विद इन 10 सेकंड कर लोगे. सर सिर्फ ऐड की जगह सब्ट्रैक्ट करना. यस. यस. एनीबॉडी एल्स फॉर योर? अब देखो मैं किसी के नाम ले लेकर बोलूंगा तो मुझे कंप्यूटर के पास जाना पड़ेगा, तो अपने आप ही बता दो मैंने वन बाय वन. एक और बात है सुनना, इन मेमोरी ये प्रोग्राम कैसे जाएगा? 21 कोड, 21 इज द हेक्साडेसिमल कोड व्हिच वी हैव यूज्ड फॉर द इंस्ट्रक्शन LXIH. सो एट मेमोरी लोकेशन 2000 प्रोसेसर विल स्टोर 21. नाउ नेक्स्ट वी हैव 2001 2002, and so on. Now next location, at next location 2001, we will store this content 01. मैंने आपको बताया था ना, ये code तो है LXI, 21 is the code only for LXIH. But here we have the address. ये भी हम बताएंगे ना processor को कि ये वाली location है, यहाँ पर हमारा first operand पड़ा है, इसलिए हमें ये specify करना पड़ेगा. And next location के ऊपर हमारा क्या जाएगा 25. Next location 2003 को पर हमारा कोड कौन सा आएगा 7E. Next location को पर INXH का 20 and so. इस तरह से ये प्रोग्राम, ये वाला पोर्शन जो है वो इंस्ट्रक्शंस को स्टोर करने के लिए हो गया, ये वाला पोर्शन जो है मेमोरी का स्टोर करने के लिए पर्पस के लिए यूज कर लिया, डेटा स्टोर करने के लिए यूज कर. सर सबट्रैक्ट में सिर्फ SUIM ही लिखेंगे, बाकी सारा सेम रहेगा. सबट्रैक्ट के लिए कौन सी इंस्ट्रक्शन यूज होती है पहले तो ये बताओ. SUI. और इसके अलावा ये सर, गलत बता रहे हो. ठीक है, SUI है सबट्रैक्शन की इंस्ट्रक्शन, बट हियर इट इज नॉट. सर सब एडजस्ट नहीं होता. SUB से भी हो सकती है. SUB. और कोई स्टूडेंट? देखो सारा प्रोग्राम सेम रहेगा, यू जस्ट एड, यू जस्ट रिप्लेस एड विद SU. सर SUI में क्या डिफरेंस है? देखो ये क्या है, SU means subtract, I means immediate. यस सर. इमीडिएट तो कंटेंट यहां पर ही इंस्ट्रक्शन में ही होना चाहिए 05. यस सर. बट वी आर टेकिंग फ्रॉम मेमोरी. यस सर. एंड ऑपरेंड वी आर टेकिंग फ्रॉम मेमोरी, सो दैट इज नॉट सुटेबल हियर. यस सर. सो दैट्स व्हाई वी विल यूज सबट्रैक्ट M, SUBM. देखो सबट्रैक्ट करना है तो दो नंबर चाहिए, ये ले लो फर्स्ट सेकंड, दो नंबर हो गए. फर्स्ट को हमने एक्युमुलेटर में मूव करवा लिया, सेकंड हमने मेमोरी से ले लिया, दोनों को सबट्रैक्ट किया, एक्युमुलेटर में स्टोर किया, एक्युमुलेटर से हमने मेमोरी में स्टोर कर दिया. सिंपल. यस सर. क्या जो भी मैं आपको करवा रहा हूँ ना, इसकी आप सॉफ्ट कॉपी तैयार करते जाओ. इसकी
इंस्ट्रक्शन की भी सॉफ्ट कॉपी तैयार कर लो, ठीक है, जो मैंने आपको करवाई है। और ये जो दो प्रोग्राम है, ये भी चलो मैं आपको सेंड ही कर दूंगा, मेरे पास पड़ेंगे। यस बट ये है कि ये इसका मतलब ये नहीं कि मैंने आपको सेंड कर दिया, यहाँ पर करवा दिया और आपने वो फाइल तैयार कर दी। ये आपको आने चाहिए, ये प्रोग्राम्स आपको आने चाहिए और ये इंस्ट्रक्शंस आपको याद होनी चाहिए, ठीक है? यस क्लियर? स्क्रीन में सर। यस सर, वो 2501 और मेमोरी लोकेशन ना है? 25 हाँ वही है, वही यूज कर लो। देखो आप कोई भी लोकेशन में ज़ूम कर सकते हो, बट ये कंडीशन इज 8085 उसको सपोर्ट करता है। अगर 250 की 2501 या 3501 भी यूज कर सकते हो। 2000 से ऑनवर्ड हम चलो हमने सपोर्ट कर लिया, 2000 से 2999 तक हमने जो मेमोरी का पार्ट है ना उसको हमने यूज कर दिया। यस प्रोग्राम इंस्ट्रक्शंस स्टोर करने के लिए। एंड 3000 ऑनवर्ड हमने क्या लोकेशंस मेमोरी की लोकेशन यूज करके डेटा स्टोर करना। Yes, sir. Okay, sir. Now, the next program is very simple. That is, find the complement of 8-bit number. One's complement of 6 बजे कर दिया। ये कर दिया तो समझ लो आपको पता है। इसका मतलब कि आपने instructions पढ़ी। बहुत easy है। 3-4 इंस्ट्रक्शन यूज होगी बस और कुछ। सर फर्स्टली मेमोरी से एक्यूमुलेटर में स्टोर करवाएंगे, लोड करवा देंगे एक्यूमुलेटर में वैल्यू। यस सर, देन हम उसके बाद उसके ऊपर एक्यूमुलेटर का ऑपरेशन लगा देंगे। ओ कॉम्प्लीमेंट का ऑपरेशन लगा देंगे। कॉम्प्लीमेंट के लिए कौन सी इंस्ट्रक्शन यूज होती है? CMA कॉम्प्लीमेंट एक्युमुलेटर। यस किया किसी ने स्टूडेंट्स? सर ऐसे ही होगा मैं बता। हाँ ठीक है सर। यस मुझे लगता है लिस्ट चेक करनी पड़नी है कौन कौन से स्टूडेंट्स हैं। हरकीरत सिंह, हरकीरत सिंह, राधिका, देखो जो जिनको मैं बुला रहा हूँ वो अगर मुझे रिप्लाई नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब है वो प्रेजेंट नहीं है, वो उन्होंने जस्ट लॉगिन किया हुआ है बस, क्लास अटेंड नहीं कर रहे वो। यस सर। राधिका? यस सर। कैसे करेंगे बच्ची ये हम टूज कॉम्प्लीमेंट वंस कॉम्प्लीमेंट? सर सर हम बिट इंटरचेंज कर देंगे पहले। अच्छा क्यों अंचल शर्मा 119? हेलो हेलो वन जीरो आपकी आवाज नहीं आ रही में कन्वर्ट करना। पहले तो ये बताओ कहाँ? हेलो कहाँ पर हो आप? घर पे हो क्या कहीं मार्केट में हो? नो सर किसी और भी शहर में हो मैं। अच्छा
चलो म्यूट कर दो। देखो फॉर परफॉर्मिंग वंस कॉम्प्लीमेंट ऑफ 8 बिट नंबर दिस मींस वी नीड ओनली वन ऑपरेंड, वी नीड ओनली वन ऑपरेंड दैट इज सपोज इट इज 01, वी नीड ओनली वन ऑपरेंड। तो हमें एक ही ऑपरेंड है उसके ऊपर ही 8 बिट, ये 8 बिट का ऑपरेंड है, ये हेक्साडेसिमल में लिखा है 0, व्हेन यू कन्वर्ट दिस 0 इनटू बाइनरी यू विल गेट 4 टाइम्स 0 एंड फॉर 1 यू विल गेट 0001, क्या दैट इज इन द बाइनरी फॉर्म, बट हियर वी आर यूजिंग हेक्साडेसिमल नंबर दैट इज 01, सो वी हैव टू परफॉर्म वंस कॉम्प्लीमेंट ऑन दिस नंबर। सो द कांसेप्ट इज वेरी इजी, तो आपको पता होना चाहिए कि पहले आपके माइंड में आ जाना चाहिए कि हां पे कॉम्प्लीमेंट करना है, तो हमारे पास कॉम्प्लीमेंट मेमोरी में नंबर पड़ा है, हम कोई कर नहीं सकते, ऐसे हमारे पास कोई इंस्ट्रक्शन नहीं है, सो वी हैव टू मूव, वी हैव अ इंस्ट्रक्शन फॉर कॉम्प्लीमेंट, ओनली वन वी हैव इंस्ट्रक्शन CMA, ओके, सो दिस इंस्ट्रक्शन परफॉर्म द कॉम्प्लीमेंट ऑफ 8 बिट नंबर्स, बट ये जो इंस्ट्रक्शन है ये किसके ऊपर परफॉर्म करती है, 8 बिट का एक्युमुलेटर के कंटेंट्स के ऊपर करती है, सो दिस मींस वी हैव टू मूव the number from memory to accumulator firstly. Firstly, we have to move the number from memory to accumulator. Memory to accumulator. After that, we can execute this instruction. और कोई हमारे पास instruction ही नहीं है complement पर operation perform करने के लिए, हमारे पास कोई और रास्ता ही नहीं है। ओके ठीक है ना, तो इसका मतलब क्या है कि वी हैव टू मूव द नंबर टू एक्युमुलेटर, ओके, सो फॉर दैट पर्पस वी हैव इंस्ट्रक्शन LDA 2501, सपोज 2501 इज द मेमोरी लोकेशन वेयर आवर फर्स्ट नंबर इज 12, ये हमारा नंबर है जिसके ऊपर कॉम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, वो कहां पर पड़ा है 2501 लोकेशन पे, सो वी विल लोड दिस नंबर टू एक्युमुलेट बाय यूजिंग दिस इंस्ट्रक्शन। ये तो इंस्ट्रक्शन कौन सी है, एलडी मींस लोड, ए मींस एक्युमुलेटर, लोड एक्युमुलेट, एक्युमुलेटर में इस लोकेशन के ऊपर जो डेटा पड़ा है उसको हम एक्युमुलेटर में लोड करवा देंगे। नाउ द नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन इज, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन क्या होगी, अब इसके बाद अब एक्युमुलेटर में हमारे पास नंबर आ गया, अब क्या करेंगे, यस नेक्स्ट वी विल डू कॉम्प्लीमेंट, सो वी हैव CMA इंस्ट्रक्शन, सो दिस विल परफॉर्म वंस कॉम्प्लीमेंट ऑन द कंटेंट ऑफ एक्युमुलेटर। इस इंस्ट्रक्शन ने क्या किया, मेमोरी के कंटेंट को एक्युमुलेटर में भिजवा दिया, इस इंस्ट्रक्शन ने क्या किया 01 का क्या कर दिया, वंस कॉम्प्लीमेंट कर दिया। Now we have to store the result again to memory. So at the memory location 2501 we have 01. Okay. So we आगे हम क्या कर सकते हैं, 2502 location के ऊपर result store कर सकते हैं. So next instruction will be the STA 2504. Simple. Yes. Yes, sir. Firstly, we load the number from memory to accumulator. Then we have performed accumulator operation, complement operation on the content of accumulator. Then we have stored the result in the memory. इसको और भी कर सकते हो। सबसे पहले आप ऐसे करो, LXI H 2501 कर सकते हो। ये वाली लोकेशन मिल गई 2501 वाली, लोड करवा लिया अपने, नेक्स्ट इस नंबर को मूव करवा लो, मूव ए कॉमा एफ, मेमोरी में मूव करवा लिया, फिर CMA STA 2502 एंड इस तरह से भी कर सकते, सर स्टेप नहीं इंक्रीज हो जाएंगे ऐसे, हाँ इससे क्या, इससे स्टेप इंक्रीज हो जाएंगे, इंस्ट्रक्शन इंक्रीज हो जाएगी,
इसके साथ ये हमारे 1 2 3 4 इंस्ट्रक्शन हुई है, तो ये 1 2 3 4 5 इंस्ट्रक्शन। सर प्रोसेसिंग का भी फर्क पड़ता है इससे? हां उसमें मेमोरी में कितनी फिर इतना क्लॉक और सीपीयू का चलेगा ना, साइकिल भी तो चलेगा। यस सर, फर्स्ट साइकिल में वो ये एड्रेस लेगा, दूसरे में ये, थर्ड में ये, 4 5 5 साइकिल्स में, मतलब ये 1 2 3 4 4 ठीक है। टूज कॉम्प्लीमेंट करके दिखाओ, टूज कॉम्प्लीमेंट। सर टूज कॉम्प्लीमेंट होता कैसे सर, एक बार बता दो, रिपीट कर दो। क्या नहीं है? नो सर भूल गया सर, जल्दी भूल गए। इतना इजी वो भी है। टूज कॉम्प्लीमेंट क्या होता है कि पहले वंस कॉम्प्लीमेंट किया, अब हमारे पास नंबर था 01 01 को चलो बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं। बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे ना 00000001, तो परफॉर्म वंस कॉम्प्लीमेंट ऑन दिस डेटा, सो यू विल गेट 1111। What is one's complement? Convert 0 to 1 zero. And 1 to 0. So here 1, 1, 1 and 0. This is one's complement. Add kar denge. Ye one's complement ho gaya. No, if you want to perform 2's complement, add 1 in the 1's complement. Jo 1's complement aya na, usme plus 1 kar. You will get 1, 1, 1. So ye iske equal hai. सर इफ इसकी कैरी वाली रह जाएगी फिर इसका क्या होगा? कैरी आएगी, कैरी नहीं लेंगे, जो भी आएगा यही हमारा रिजल्ट है। 8 बिट ही हमने कंसीडर किया, कैरी बिट के चलते। ओके सर, सर फिर तो आसान है, बाद में ऐड कर देंगे 1 को। हां ये बहुत ही इजी है, अगर कैरी आ भी जाता। चलो मुझे एक नंबर है, आपके पास नंबर है 00, इसका टूज कॉम्प्लीमेंट करके दिखाओ क्या है। 00 00 का टूज कॉम्प्लीमेंट करो। सर 00 आएगा? 00 ही आ जाएगा। यस सर, यस सर। और 11 का? 11 11 सर, इसका 11 01 जीरो आएगा सर, 01 आएगा, 01 आएगा। यस सर, ये 4x1 वंस कॉम्प्लीमेंट 00 हो गया। हां 01 आ जाएगा सर, 01 ही आएगा। इस तरह से आपने वंस कॉम्प्लीमेंट टू कॉम्प्लीमेंट किया। यस सर, क्वेश्चन में आ सकता है, न्यूमेरिकल आ सकता है, कोई भी नंबर दे दिया जाएगा आपको। ये देखो जी, ये 35 है, ये 1a है, या कुछ कोई भी नंबर होगा, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट करो, टूज कॉम्प्लीमेंट करो, दोनों के एडिशंस करके दिखाओ, सबट्रैक्शन करके दिखाओ, इस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं। यस सर, तो दिस इज अबाउट प्रोग्राम्स। ये हमारे अब आज हमने क्या किया, आपने क्या किया कि 4 प्रोग्राम किए, एडिशन, सबट्रैक्शन, वंस कॉम्प्लीमेंट एंड टूज कॉम्प्लीमेंट। इनको देखना, कोई डाउट हो तो मुझे बताना, ठीक है? यस सर, ओके। चलो ये तो आपका थोड़ा सा आपका ये भी कवर हो गया, प्रोग्राम भी हमने कर दिए। अब नेक्स्ट यूनिट स्टार्ट करते हैं, यूनिट 3 ऑब्वियस लेबर्स। द नेक्स्ट चैप्टर इज सीपीयू। Next chapter is CPU, Central Processing Unit. Basically, CPU is used to perform various types of processing. Okay, and it consists of basically 3 components. One is control. Control unit, arithmetic register, logic. Registers and ALU, arithmetic logic unit. So basically, these are the basic components of a CPU, ठीक है? Control unit, registers and arithmetic, ALU, ठीक है? And you know,
registers are used to store data and for intermediate results during the computer perform various types of operations. Okay, and ALU means arithmetic logic unit. This unit is used to perform various types of operations. Yeah, and control unit which supervises the flow of information among the registers or ALU or also control the operations. Yeah, which ALU perform. तो बेसिक है सीपीयू को जो है वो तीन ये यूनिट होते हैं. कंट्रोल यूनिट जो सुपरवाइज करता है सभी चीजों को कंट्रोल करता है, आल्सो कंट्रोल द फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन, आल्सो कंट्रोल आल्सो जनरेट कंट्रोल सिग्नल्स लाइक रीड राइट फॉर परफॉर्मिंग वेरियस ऑपरेशंस. एंड रजिस्टर्स आर यूज्ड टू स्टोर द रिजल्ट और यू कैन से रजिस्टर्स आर यूज्ड टू स्टोर द ऑपरेंड. And ALU unit is used to perform various types of operations. Okay, so ये हो गया हमारा एक basic से CPU के बारे में information. Next जो हमारा इसका topic है वो है stack. Stack organization. ये इतना ही हमारा CPU के बारे में information. Next जो हमारा topic है that is stack organization. ये दिया आपने stack पहले? Yes sir. इसमें दिया है. सर डाटा स्ट्रक्चर्स में किया है स्टैक. सर डाटा स्ट्रक्चर्स में किया है. ओके तो चलो यहां पर भी अब थोड़ा सा बेसिक मैं आपको बता देता हूं. थोड़ा सा अलग ही होगा जो एग्जांपल वगैरह लेंगे बाकी तो कांसेप्ट वही होगा. स्टैक ऑर्गेनाइजेशन तो स्टैक किसके बेसिस के ऊपर होती है? लीफो. लास्ट इन फर्स्ट आउट. दिस मींस द आइटम लास्ट इन द आइटम इन द लास्ट फर्स्ट वी रिट्रीव. जो आइटम लास्ट में होगा वो पहले रिट्रीव हो. ठीक है ना. तो दिस इज बेस्ड ऑन लीफो लास्ट इन फर्स्ट आउट कांसेप्ट. एंड इट हैज टू ऑपरेशंस. वन इज इंसर्शन or you can say push operation and second is deletion. Deletion, pop operation. That is pop operation. Push operations means if you want to insert any element to the stack, you will use push operation. And if you want to read the data from stack, or you will use pop operation. Okay. And with the stack, we also have a register that is called stack pointer. Stack pointer register. Stack pointer register. Okay. What is the function of stack pointer register? Sir, top position pe. Which points to the top element of the stack. For example, this is our stack. One, two, three, four, five, six. These are the memory locations. And here we have A, B, C, D. Okay. Now, D is the last element. So, stack pointer will point to the this element, this address, 4. In stack pointer register, we have address 4. 4 hoga yahan par. Because in the stack, the last element is D, which is on memory location 4. So in stack pointer, the stack pointer will have the memory location 4. If you want to perform push operations, means if you want to insert another element in the stack, you will use the push operation. For that purpose, you will increment the content of stack pointer by 1. If in the stack pointer we have 4, by incrementing by 1, 5 हो जाएगा. तो here we will store next element E. Okay, ये हो गया insertion. If you want to delete an element from stack,
तो उसके लिए क्या करोगे? स्टैक पॉइंटर माइनस कर दोगे, ठीक है ना? तो आपके पास क्या स्टैक पॉइंटर की वैल्यू क्या हो जाएगी? 3. सो दिस मींस स्टैक पॉइंटर रजिस्टर इज यूज्ड टू पॉइंट टॉप ऑफ द एलिमेंट ऑफ द स्टैक. ओके, हियर दिस इज अबाउट स्टैक एंड हियर वी हैव टू टाइप ऑफ स्टैक. वी विल यूज टू टाइप ऑफ स्टैक. वन इज अ रजिस्टर स्टैक and second one is memory. Okay. चलो पहले हम रजिस्टर स्टैक देखते हैं क्या होती है. Let us suppose we have a stack of registers of 64 words. 64 word stack and starting from 0, 1, 2, 3, 4, 5 and so on 63. हमारे स्टैक का साइज क्या है? 64 वर्ड का है, फ्रॉम 0 टू 63. ओके, नो हियर वी हैव अ कंटेंट ए एज आई टोल्ड यू व्हाट इज द स्टैक बेस्ड ऑन लीफो लास्ट इन फर्स्ट आउट. सो हियर वी हैव अ वर्ड ऑफ 64 वर्ड स्टैक स्टार्टिंग फ्रॉम 0 टू 60. नो tell me stack pointer which points to the top of the element in the stack. ab ye batao ki ye kitni value, kitne bit ka stack pointer hoga, how many binary bits in the stack pointer? 64. hamara jo size hai na stack ka wo 64 word ka hai. यस सर. और स्टैक पॉइंटर 3 पे होगा. स्टैक पॉइंटर तो ठीक है, 3 पे होगा, बहुत फास्ट एलिमेंट है. स्टैक पॉइंटर में होता क्या है? बेसिकली एड्रेस होता है स्टैक का. यस सर. है ना, टॉप एलिमेंट का एड्रेस होता है स्टैक पॉइंटर. अब ये जो एड्रेस है ये कितने बिट का होगा ये बताओ. सर 1 बिट एड्रेस. 8 बिट. एक लो एक बार ध्यान से. 2.2. हाँ जी. 16, 8, 4. 21.1. सर 12 बिट. 12 बिट. 6 बिट. सर 6 बिट का होगा. ठीक है, ये हमारा क्या होगा? स्टैक पॉइंटर जो है वो 6 बिट का होगा. 2^64 is equal to 64. So this means we can store only 64 words in this stack. Okay, if you want to store after 64, अगर आप 64 से बाद ऐड करना चाहोगे तो आपका जो कंटेंट है वो ऑटोमेटिकली 0 के ऊपर आ जाएगा. कैसे आएगा चेक करो. अब 63 है, 63 का जो बाइनरी होगा आपका वो क्या होगा? होगा ये. सिक्स बिट्स. यस सर. जब आप उसको बाय वन इंक्रीमेंट करोगे
तो इसमें जब प्लस वन करोगे तो ये आपकी वैल्यू क्या आ जाएगी? जीरो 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 हो जाएगा। जीरो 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 और वन, वन आपका कैरी है, वो हम कंसिडर कर ही नहीं सकते बिकॉज आवर स्टैक पॉइंट इज ऑफ 6 bits, सो इट विल ऑक्यूपाई ओनली 6 bits. जीरो ही रहेगा। तो इसका मतलब क्या है, आफ्टर 63 अगर आप एलिमेंट ऐड करोगे तो आप कहां पर आ जाओगे? 60, आप कौन सी लोकेशन के ऊपर आ जाओगे? जीरो लोकेशन के ऊपर आ जाओगे। ये बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? यस सर। देखो हम ये एलिमेंट है, यहाँ से हमने वन लोकेशन से ऐड करना स्टार्ट कर दिया, करते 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 63 तक पहुंच गए। अब 63 के बाद अगर आप ऐड करना चाहोगे कोई और एलिमेंट तो आप यहाँ पर जब वन ऐड करोगे नेक्स्ट एड्रेस के लिए तो आपको ये वैल्यू मिलेगी, ठीक है ना, जो क्या है हमारी ये वाली लोकेशन। कंट्रोल फिर से 63 के बाद कहां पर आ जाएगा? जीरो लोकेशन के ऊपर आ जाएगा। यस सर। यहां से फिर से आगे ऐड करोगे तो 51 तक हो जाएगा। अगर यहां पर सारा ऐड करते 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 आप फिर से जीरो लोकेशन के ऊपर आ जाएंगे ना, इसका मतलब क्या है कि आपकी स्टैक क्या हो गई है? फुल हो गई है। आपकी स्टैक क्या हो गई है? फुल हो गई है। तो ये हमें कैसे पता चलता है? वी हैव अ फुल, we have a register of 1 bit that is called full register which will be equal to 1 when all stack is full. jab hamari sari stack full ho jayegi na to ye full kya ho jayega? equal to 1 sir. zero register full hoga yahan pe jo zero hai sare, ye 0 se lekar 63 tak sari hamari hamari full hoti, matlab yahan pe koi number ho gaya 8 ho gaya 9 ho gaya so yahan par हो गया, इसके बाद हमारी ये सारी स्टैक क्या है? वाई हो गया, ये सारी स्टैक फुल हो गई है, कोई मतलब सेल हमारा खाली नहीं है, इसमें कोई भी हम क्या है कोई न्यू एलिमेंट हम इंसर्ट नहीं कर सकते, ठीक है सर। फुल कब यूज होगा? फुल रजिस्टर कब यूज होगा? फुल एक हमारा 1 बिट रजिस्टर है, फ्लैग रजिस्टर बोलो चाहे इसको, ठीक है ना। ये क्या इंडिकेट करता है? जब 1 के ऊपर कब सेट होगा? जब ये सारे वर्ड्स हमारे 64 के 64 वर्ड जो है ना, 64 वर्ड जो हमारी स्टैक है ना, जब ये पूरे इसमें ऑक्यूपाई हो जाएंगे सारे कुछ, मतलब कोई एम्प्टी सेल नहीं है, तो फुल इज इक्वल टू 1 हो जाएगा। इसका मतलब क्या होगा? ये इंडिकेट क्या करता है? वी कैन नॉट इंसर्ट न्यू एलिमेंट इन द स्टैक। क्यों क्यों नहीं कर सकते? बिकॉज आवर स्टैक इज फुल ऑलरेडी फुल, कोई इसमें कोई खाली सेल ही नहीं है जिसके ऊपर हम उसको क्या कर सकते हैं, कोई नया एलिमेंट इंसर्ट कर सकते। सर फॉर एक कोई इंसर्टिंग न्यू एलिमेंट First we have to delete some values. Yes, and sir. And then we can store new elements, new items in the stack. Yes, sir. हाँ जी बताओ। सर जो जीरो हमारे पास जीरो लोकेशन है जो सर उसके ऊपर हम जैसे फुल आप कह रहे हो कि फ्लैग है वो वहां पे यूज कर लें, और जब हमारी पूरी मतलब कि मेमोरी फुल हो जाएगी 63 बिट्स तक हो गया और फिर सर वापस जीरो पे इसमें, इसमें हम क्या कर रहे हैं, जीरो लोकेशन जो है ना ये हम लास्ट लोकेशन यूज कर। यस सर। ये हमारी लास्ट लोकेशन, फर्स्ट लोकेशन ये है 1 1, ठीक है। जब हम एलिमेंट इंसर्ट करते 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 63 से जीरो पहुंच जाएगा ना, तो ये हमारी लास्ट लोकेशन है, ये यहाँ पर हमारा लास्ट वर्ड आएगा, इसके बाद जीरो के बाद हम कोई भी इंसर्ट कर सकते। यस सर। ठीक है। और फॉर 1 नंबर लोकेशन जो है ना, ये हमारी फर्स्ट लोकेशन है जहां पर हमारा फर्स्ट एलिमेंट। यस सर। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं? सर क्लियर। ठीक है, अब मान लो कि हमारी स्टैक एम्प्टी है, there is no any element in the stack, for that purpose we have a register, 1 bit register empty, empty is equal to, jab stack mein koi element nahi hai to empty kya ho jayega? 1. full kya ho jayega? 0. dhyan se dekho, dekho ek dibba hai, पहले वो खाली है तो एम्प्टी क्या हो गया? 1 हो गया। फुल क्या हो गया? 0 हो गया। जब उसमें कोई चीज आप डालोगे
डालेगा पूरा डब्बा भर गया तो क्या हो जाएगा, फुल क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, और एम्प्टी एम्प्टी तो रहा ही नहीं हमारा डब्बा, तो क्या हो जाएगा, ठीक है कि नहीं? यस सर, यस सर। चीज है इस स्टैक में हम क्या करें, एलिमेंट इंसर्ट करते जा रहे करते जा रहे करते जाएंगे, तो जब हमारी पूरी स्टैक फुल हो जाएगी कोई खाली स्पेस नहीं बचेगी, तो फुल क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, एम्प्टी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जब हम क्या करेंगे स्टैक से एलिमेंट स्कोर थ्रू डिलीट करते गए करते गए करते गए करते करते सारे एलिमेंट्स डिलीट हो गए, जीरो लास्ट लोकेशन है, इससे भी हमने एलिमेंट डिलीट कर दिया, तो एम्प्टी क्या हो गया हमारा, वन हो गया, फुल क्या हो जाएगा, ठीक है ना? यस सर, यस सर। तो यही चीज मैं यहाँ पर आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि देखो फर्स्ट वन लोकेशन के ऊपर हमने ए इंसर्ट किया करते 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 63 से फिर जीरो के ऊपर आ गए, तो जीरो लोकेशन इज आवर लास्ट लोकेशन इन द स्टैक। यस सर। के बाद इंसर्ट करोगे तो हमारी फर्स्ट लोकेशन आ जाएगी, स्टार्टिंग वाली लोकेशन आ जाएगी, ठीक है ना? तो अगर आप डिलीट करते जाओगे 63 से डिलीट करते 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 1 आए, 1 फर्स्ट लोकेशन, 1 के बाद क्या आ जाएगा, 0 आ जाएगा, जीरो हमारी क्या है, लास्ट लोकेशन है, उसके बाद हम कुछ भी डिलीट नहीं कर सकते, ठीक है नहीं? नाउ वी हैव फॉर इंसर्शन एंड डिलीशन, स्टैक पॉइंटर अपडेट कैसे फॉर परफॉर्मिंग इंसर्शन एंड डिलीशन, push operation and pop operation. Push operation. Push operation means insertion. Push operation means insertion. We want to insert element in the stack, and with the stack we also use a data register. Okay, data register use करेंगे क्योंकि कोई भी हमने अगर स्टैक से कोई भी डेटा रीड करेंगे ना, तो रीड करने के बाद डेटा रजिस्टर में जाएगा। अगर मेमोरी के ऊपर हमने डेटा इंसर्ट करना है तो डेटा पहले हम डेटा रजिस्टर में रखेंगे, डेटा रजिस्टर से वो मेमोरी में जाएगा, ठीक है? इसलिए पहले हम क्या करेंगे, डेटा रजिस्टर से भी यूज करेंगे। तो फॉर इंसर्टिंग एन एलिमेंट इंसर्ट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, नो लेट अस सपोज वी वॉन्ट टू इंसर्ट एलिमेंट, लास्ट एलिमेंट हमारा सी है, तो स्टैक पॉइंटर में क्या है, वैल्यू 3 है। नो we want to insert element, for that purpose firstly we increment the content of stack pointer sp plus 1 to sp, pehle 3 tha plus 1 kiya to sp ki value kya ho jayegi, 4 ho jayegi, matlab next location ko humne point kar diya, now insert number on this location, so data register to memory of मतलब डेटा रजिस्टर में जो भी वैल्यू है उसको क्या करें, फोर्थ लोकेशन के ऊपर स्टोर कर दें, इंसर्ट कर। यस सर। इंसर्ट करने के बाद हमें क्या करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा, कंडीशंस चेक करनी पड़ेगी कहीं हमारी स्टैक फुल तो नहीं हो गई, ठीक है ना? जो हमारे दो फ्लैग्स थे, फुल फ्लैग एंड एम्प्टी फ्लैग, सर कंडीशंस हम पहले नहीं चेक करेंगे? नहीं, इंसर्ट करने के बाद देखो ना, नंबर हमने इंसर्ट किया, अपने इंसर्ट करने के बाद हमने चेक किया कि हमारा कहीं फुल, हमारी स्टैक फुल तो नहीं होगी, अगर नहीं फुल है, ये देखो इन दिस सर, जैसे हम 63 से आ गए ना, हम 0 पे आ गए, हमारे पास 0 लास्ट नंबर है, एक मिनट ये देखो, अपडेट द स्टैक पॉइंटर बाय 1, ठीक है, 4 हो गया, नो इंसर्ट द डेटा ऑन स्टैक फ्रॉम डेटा रजिस्टर टू स्टैक पॉइंटर कर दिया, इफ स्टैक पॉइंटर इज इक्वल टू 0, स्टैक पॉइंटर 0 तो नहीं है, अगर स्टैक पॉइंटर 0 है तो फुल इज इक्वल टू 1, अगर स्टैक पॉइंटर 0 है तो उसको फुल कर दो, इंसर्ट करने के बाद अगर स्टैक पॉइंटर मान लो ये लोकेशन पर पहुंच जाता है, फुल हो जाता है,
तो SP की वैल्यू अगर जीरो हो जाती है, अगर जाते जाते 63 के बाद SP की वैल्यू जीरो हो जाती है, वो फुल हो गया है ना, तो हमने क्या किया, फुल वन कर दिया. MT क्या कर दिया, जीरो कर दिया. यस सर. ठीक है ना, कुछ भी नहीं किया मैंने यहाँ पर, जस्ट आई हैव अपडेट द वैल्यू ऑफ स्टैक पॉइंटर बाय वन बाय बिकॉज फॉर इंसर्टिंग न्यू एलिमेंट इन द स्टैक, ट्रांसफर द डेटा ऑफ डेटा रजिस्टर टू द stack pointer, then check if stack pointer is equal to 0, then full is equal to 1, then set full flag to 1. बस ये किया. तो कुछ नहीं. अगर मैंने क्या करना है, ये तो हो गया push operation. अगर मैंने pop operation perform करना है. Sir, excuse me. Yes. Sir, अगर हम पहले ही zero location पे हों, ठीक है? तभी sir फिर हम check करेंगे ना SP is equals to 0. देखो अगर हम पहले ही हम इंसर्ट करते करते जीरो लोकेशन के ऊपर पहुंच गए. यस सर. और हमारा SP इज इक्वल टू 0 आ गया हुआ है. SP इज इक्वल टू 0 आ गया. यस सर. तब फिर सर हम नहीं ना करेंगे कि हमारा चले और उसके बाद हमको इंसर्ट नहीं कर सकते. इंसर्ट नहीं कर सकते. यस सर. इंसर्शन नहीं हो सकता है ना सर. फिर SP इज इक्वल टू SP प्लस 1 नहीं ना चलेगा. नहीं चलेगा. क्यों? देखो ना, जब एक बार हम SP की वैल्यू जीरो हो गई ना, इंसर्ट करते करते SP की वैल्यू जीरो हो गई ना, तो वन के ऊपर तो ऑलरेडी डेटा पड़ा हुआ है. यस सर. तो हमारी स्टैक पूरी भरी हुई है, इसमें कोई नया डेटा इसके बाद इंसर्ट ही नहीं हो सकता. यस सर. सर इसीलिए पहले कंडीशन लिखेंगे फिर उसकी इंस्ट्रक्शन नीचे लिखेंगे ना. ये वाली. यस सर. ये कंडीशन पहले लिखेंगे फिर उसके ऊपर जो आपने इंक्रीमेंट किया सर उसके बाद. ये पता क्या किया मैंने, ये देखो मैं हूँ यहाँ पर 63 लोकेशन के ऊपर, एस पी की वैल्यू है 63. ठीक है, तो मैंने क्या किया, एस पी में प्लस 1 किया, मैं पहुंच गया यहाँ पर. एस पी की वैल्यू क्या हो गई, 0 हो गई. 0 हो गई. यस सर. मैंने डेटा इसके ऊपर स्टोर कर दिया वाई, डेटा रजिस्टर से वाई के ऊपर मैंने क्या कर दिया, डेटा स्टोर कर दिया. सर अगर पहले ही 0 होती तो. पहले कैसे 0 होती, अगर पहले 0 होती तो मेरी फिर अगर मैं 1 करता एस पी की वैल्यू, तो मैं 1 के ऊपर ना पहुंच जाता. यस सर. सर फिर तो चलना ही नहीं था. फिर चलना ही नहीं था, फिर वो फुल है हमारे, तो उस वो फ्लैग पर बंद हो जाना था ना, फिर हम ऑपरेशन ही परफॉर्म कर पाना था हमने इंसर्शन वाला. यस सर. ठीक है ना, फिर हमने इंसर्शन वाला ऑपरेशन ही नहीं परफॉर्म कर पाना था जब हमारा अगर फुल हमारा 1 होता तो. यस सर. तो मैं एसपी की वैल्यू 0 हो गई, तो मैंने क्या किया, डाटा इंसर्ट किया, चेक किया इफ एसपी इज इक्वल टू 0. हां भाई 0 है, एसपी की वैल्यू 0 है. इसके बाद तो फुल उसको फुल को 1 कर दो, तो मैंने फुल को 1 कर दिया. कंट्रोल ने क्या किया, फुल को 1 कर दिया. फुल 1 हो गया, स्टैक हमारी फुल है. तो अगर इसके बाद हम कोई भी नया डेटा इंसर्ट करना चाहेंगे ना, तो भी नहीं कर सकते. क्यों नहीं कर सकते, फुल 1 है. कंट्रोल ने चेक करना ये वाला फ्लैग, ये फ्लैग इक्वल टू 1 है, इसका मतलब स्टैक फुल है. हम कोई भी नंबर या कोई भी एलिमेंट या कोई भी आइटम जड़ी है जो है वो इंसर्ट नहीं कर सकते. ठीक है नहीं, क्लियर? यस सर. अब पॉप ऑपरेशन परफॉर्म करके दिखाओ. नाउ परफॉर्म पॉप ऑपरेशन. सर इफ एसपी इज इक्वल्स टू 1, if sp is equals to 1 sir, then mt is equals to 1. जरूरी तो नहीं मैं sp 1 के ऊपर ही हो जब हम पॉप कर रहे हैं, किसी भी लोकेशन के ऊपर हो सकते हैं. यस सर. sp इज इक्वल्स टू sp माइनस 1. देखो हां, पहले डिक्स पहले मैंने क्या करना है, देखो नाउ आई वांट टू रीड p फ्रॉम स्टैक. So firstly, I will read the E from stack and store it into data register. मैंने क्या किया, memory of stack pointer जो भी मेरी top के element है उसके ऊपर top पे जो भी stack की value है उसके ऊपर जो भी data पड़ा है D पड़ा है, I have to transfer that data to data register. And after that मैंने यहाँ से data read कर लिया. Stack को मैंने अब क्या करना है, by one read करना. Yes sir. Now SP minus 1 implies SP. SP हो गया. Yes sir. अब condition check करो. अब मैं देखो मैं subtraction कर रहा हूँ.
मैंने क्या कंडीशन चेक करनी है? If SP is equal to zero, then मतलब मैं सब्ट्रैक्ट करता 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 मैंने चेक किया SP कहीं जीरो तो नहीं हो गया। अगर जीरो हो जाता है, if SP जीरो हो जाता है, सब्ट्रैक्ट करते करते जीरो के ऊपर पहुंच जाता है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा? Empty is equals to one. Yes, empty flag जो है उसको क्या करना पड़ेगा? One set करना पड़ेगा। कि इस भाई इसके बाद स्टैक में कोई एलिमेंट नहीं है, हम इसके बाद कोई भी एलिमेंट डिलीट नहीं कर सकते, बिकॉज देयर इज नो एनी एलिमेंट इन द स्टैक। ओके सर, अगर स्टैक पहले से एम्प्टी है तो ये तो हो गई नहीं, पहले से ही देखो फुल जीरो हो जाएगा। देखो अगर पहले से ही एम्प्टी है तो इसकी वैल्यू 1 है, तो कंट्रोल अगर से डेटा वो क्या करेगा, कंट्रोल क्या करेगा, पहले ये फ्लैग चेक करेगा। अगर इसकी वैल्यू जीरो है, सॉरी इसकी वैल्यू 1 है, इसका मतलब क्या स्टैक में कुछ भी नहीं है, वो उससे डिलीट ही नहीं हो पाएगा कुछ भी। ये तो मैं बता रहा हूँ कि मैं डिलीट करते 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 जीरो के ऊपर पहुंच जाता हूँ, है ना। पॉप ऑपरेशन परफॉर्म करते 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 स्टैक की वैल्यू, स्टैक पॉइंटर की वैल्यू जीरो हो जाती है, ये बात ठीक है ना। तो अगर तो जीरो हो जाती है वो क्या करते हैं, एम्प्टी वाले फ्लैग को 1 सेट। अब इसकी वैल्यू 1 सेट हो गई है, अगर इसके बाद भी कंप्यूटर स्टैक से वैल्यू डिलीट करना चाहे ना, वो पहले क्या करेगा, इस फ्लैग को चेक करेगा। उसमें क्या देखना है, इस फ्लैग की वैल्यू तो 1 है, इसका मतलब क्या स्टैक में कुछ भी नहीं है, खाली है स्टैक, वो डिलीट ऑपरेशन ही नहीं परफॉर्म कर पाएगा, ठीक है? नहीं, यस और नो? यस सर, यस सर। तो दिस इज ऑल अबाउट स्टैक, ये हमारी रजिस्टर स्टैक हो, मेमोरी स्टैक भी सेम ही ऐसी है, ठीक है? वो कर लोगे मेमोरी स्टैक? यस स्टूडेंट्स, बोलो बच्चे, बताऊं? हेलो, आवाज आ रही है? हेलो, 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 यस सर। तो मैं पूछ रहा था कि मेमोरी स्टैक है तो वो कर लोगे, वो भी इसी तरह ही है? यस सर, बहुत इजी है वो भी, ठीक है? तो उसको एक बार देख लेना, क्लियर? तो पोल मैं लॉन्च कर रहा हूँ, पोल करो पहले सारे। मार्क्स का सीधा क्वेश्चन है ये, बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, माफ कर दो। वी हैव टोटल 10 एड्रेसिंग मोड्स, वी हैव टोटल 10 एड्रेसिंग मोड्स दैट वी विल बी स्टडी, दैट वी विल स्टडी हियर। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल द मीनिंग ऑफ एड्रेसिंग मोड, व्हाट इज एड्रेसिंग मोड? एंड एड्रेसिंग मोड मींस टू स्पेसिफाई द ऑब्जेक्ट, सिंपल वर्ड्स में बोलो तो how to specify the object, yeah. So addressing means how to specify the object. Let us suppose in instruction format we have operation code that we perform on data and on operand, and this operand,
and this part, we have to specify this part. The way of specifying this part is called addressing mode. So this means, what is addressing mode? Addressing mode is how to specify object. It may be the this part. इंस्ट्रक्शन का ये वाला जो पार्ट है, फर्स्ट पार्ट जो होगा वो तुम्हारा होगा ऑपरेशन कोड. ऑपरेशन कोड मींस एडिशन, इंक्रीमेंट, डिक्रीमेंट, ऐड, सबट्रैक्ट, ऑल दीज आर द ऑपरेशन कोड्स व्हिच वी परफॉर्म ऑन ऑपरेंड, जो कि हम ऑपरेंड के ऊपर परफॉर्म करते हैं, दैट इज द ऑपरेशन कोड. नाउ ऑपरेशन ऑपरेंड, व्हाट इज द ऑपरेंड? ऑपरेंड इज द डेटा एंड the way of specifying this operand is known as addressing mode. So this operand ko we can specify like data. It may be the data itself, it may be the register, this may be the this part may be the register, and this also may be the memory address. देखो हर एक इंस्ट्रक्शन जो भी होते हैं ना, उसके दो पार्ट है. फर्स्ट ऑपरेशन कोड होता है, सेकंड ये वाला पार्ट होता है. तो ये जो पार्ट होता है ना, सेकंड पार्ट, इट मे बी डेटा. ये इंस्ट्रक्शन में डेटा हो सकता है, इट मे बी अ रजिस्टर, इट मे बी अ मेमोरी एड्रेस, कुछ भी हो सकता है. इन तीनों में से कुछ भी हो सकता है. सो दैट्स व्हाई जो मैंने आपको बताया था ना, उसका मतलब यही है कि इट इज द वे ऑफ स्पेसिफाइंग द ऑपरेंड. एड्रेसिंग मोड क्या होता है? इट इज द वे ऑफ स्पेसिफाइंग द ऑपरेंड. कि ऑपरेंड को हम किस तरह से स्पेसिफाई कर रहे हैं, इस तरह से कि ऑपरेंड इंस्ट्रक्शन में ही गिवन है, या फिर ऑपरेंड कहां पर है? रजिस्टर में है, या फिर ऑपरेंड कहां पर है? मेमोरी में. तो ये क्या हो गया? एक ऑपरेंड को स्पेसिफाई करने का वे है, दैट इज कॉल्ड एड्रेसिंग मोड. हियर वी हैव टोटल 10 एड्रेसिंग मोड. लिखने की जरूरत है, मैं नोट्स आपको सेंड कर दूंगा, बस समझ लो अच्छे से. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये. डिफरेंट मेथड्स आर यूज्ड फॉर स्पेसिफाइंग द ऑपरेंड इन एन इंस्ट्रक्शन और कॉल्ड एड्रेसिंग मोड. हम क्या बोलते हैं? एड्रेसिंग मोड बोलते हैं. और एक कंप्यूटर में एक से ज्यादा एड्रेसिंग मोड्स हो सकते हैं, ठीक है. सो types of addressing modes, types of addressing mode, the first type is immediate addressing. First type is immediate addressing mode. Immediate addressing mode. Any guess? किसी को याद हो what is immediate addressing mode? Sir, direct number data is present. Direct data is present. Yes. In immediate addressing mode, the operand, or you can say data, present in the instruction itself. Data जो है वो कहीं memory में नहीं होगा, जहाँ किसी register में नहीं होगा. Data कहाँ पर होगा? Instruction में ही given होगा. That is called immediate addressing mode. For example, if I write add ADI, मैं ये लिखूँगा ADI a comma 02. So here AD means add, I means immediate, A means accumulator register, 02 is the data. 02 is the data. मतलब क्या है? दो नंबर की एडिशन करनी है, एक नंबर accumulator में, दूसरा नंबर हमें किसी register या memory में given नहीं है. That is present in the instruction. वो नंबर का instruction में भी present है. So this means we have to add accumulator and 02 and so the result in the accumulator. ओके, सो दैट्स व्हाई आई मींस इमीडिएट. इमीडिएट का मतलब क्या होता है? कि डेटा को इमीडिएटली एक्सेस करना है, ठीक है ना. सो दिस मींस डेटा इज प्रेजेंट इन द इंस्ट्रक्शन. दिस इज द मीनिंग ऑफ इमीडिएट. अनदर एग्जांपल, लेट्स सपोज वी हैव MVI a, 25 h और MVI a, 25. नाउ MV मींस मूव द content 25 to accumulator. The content or the operand that we want to move is present in the instruction.
सिंपल सी बात है भाई, देखो यूनिक एड्रेसिंग का मतलब क्या है कि डेटा या ऑपरेंड वो इंस्ट्रक्शन में ही प्रेजेंट हो, उसको हमें कहीं रजिस्टर या कहीं मेमोरी में एक्सेस करने की जरूरत, वो इंस्ट्रक्शन में ही है। क्लियर है? यस सर। बहुत इजी है, ऑलरेडी मैं पहले भी आपको ये करवा चुका हूं, ऐसे तो कई बार ये हमने इसका जिक्र किया हुआ है। सेकंड एड्रेसिंग मोड जो है दैट इज इंप्लिसिट एड्रेसिंग मोड। इंप्लिसिट एड्रेसिंग मोड और इंप्लाइड भी बोलते हैं, इंप्लाइड एड्रेसिंग मोड क्या होती है, इंप्लिसिट और इंप्लाइड एड्रेसिंग मोड। सर इनडायरेक्ट मोड की तरह नहीं, इसमें क्या होता है देखो, द ऑपरेंड इज प्रेजेंट इन द इंस्ट्रक्शन डेफिनेशन, द ऑपरेंड इज प्रेजेंट इन द ऑपरेशन कोड डेफिनेशन। कैसे? CMA। अब डेटा जो है ना, ऑपरेंड जो है वो मैंने इंस्ट्रक्शन के साथ में स्पेसिफाई नहीं किया, अलग से किसी रजिस्टर में बताया ना किसी मेमोरी में बताया। अब डेटा कहाँ पर है? देखो इंस्ट्रक्शन के बीच में ही है, इंस्ट्रक्शन में एक्युमुलेटर रजिस्टर है, उस एक्युमुलेटर रजिस्टर में डेटा है। इस टाइप की जो इंस्ट्रक्शंस होती है उसको इंप्लिसिट और इंप्लाइड एड्रेसिंग मोड, RAL में लिखो, रोटेट लेफ्ट, रोटेट द कंटेंट ऑफ एक्युमुलेटर लेफ्ट, इसका मतलब क्या है, कॉम्प्लीमेंट द कंटेंट ऑफ एक्युमुलेटर, एक्युमुलेटर के कंटेंट का कॉम्प्लीमेंट करना, एक्युमुलेटर के कंटेंट को लेफ्ट रोटेट करना, RAR रोटेट एक्युमुलेटर कंटेंट्स राइट। यस सर। तो इसके लिए मैं क्या है कि ऑपरेंड स्पेसिफाई नहीं कर रहा, कहां पर ऑपरेंड कहां पर है, इंस्ट्रक्शन के बीच में ही, ठीक है ना, सो दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड इंप्लिसिट और इंप्लाइड एड्रेसिंग। क्लियर? Yes, sir. Easy? Yes, sir. Third addressing mode direct addressing. Yeah, body. Direct addressing mode. बहुत important है, 10 marks का question आता होगा ये। आपने क्या करना है? इनका सबका meaning explain करना है with example. With example. ठीक है? बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड। व्हाट डज इट मीन डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड? तमन्ना नहीं है आज? एस ऑफ द ऑपरेंड इज प्रेजेंट। एक मिनट, तमन्ना नहीं है आज क्लास में? सर नाम तो है। हां देखो, हेलो तमन्ना, रेज द हैंड, व्हाई अनम्यूट करो। मन्ना आवाज नहीं आ रही है? हेलो हेलो, डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड। डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड क्या होता है सर? इन व्हिच डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड सर? ऑपरेंड्स डायरेक्ट ऑपरेंड्स एड्रेस इज स्टोर्ड डायरेक्ट, सो मेमोरी एड्रेस ऑफ ऑपरेंड इज स्टोर्ड। सर डायरेक्टली ऑपरेंड का एड्रेस दिया होगा? यस, इंस्ट्रक्शन में क्या होगा, ऑपरेंड का एड्रेस दिया। अब याद रखना, डायरेक्ट का मतलब क्या होता है कि आवर ऑपरेंड इज इन मेमोरी, वाला जो ऑपरेंड है वो कहां पर है, मेमोरी में है, ठीक है, सो द एड्रेस ऑफ द ऑपरेंड इज गिवन इन द इंस्ट्रक्शन। यस सर। इसका मतलब क्या है, मेमोरी का ऑपरेंड का एड्रेस जो भी होगा वो चलो 2501 है, ये ऑपरेंड है, ये वाला एड्रेस कहां पर होगा, इंस्ट्रक्शन में गिवन। क्लियर? सो इन दिस केस द फॉर एग्जांपल एनी एग्जाम्पल बताओ, चलो आज मैंने आपको करवाई है डायरेक्ट की, एग्जाम्पल बताओ सर। वो एग्जाम्पल करवाई थी ऐड 25 ऐड स्पेस 25 25, मैंने आपको बोला हमने अपनी मर्जी से इंस्ट्रक्शन नहीं बना सकते,
ठीक है, मैं लिख सकता हूँ ऐसे वैसे बताने के लिए, एट 2501। यस सर। ये क्या करेगा, इस लोकेशन पर जो डेटा पड़ा है और एक्युमुलेटर में जो डेटा है दोनों को ऐड कर देगा। यस सर। बट आज हमने डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन की है, वो बताओ। सर लोड एक्युमुलेटर LDA, LDA 2501। यस सर। लोड एक्युमुलेटर फ्रॉम दिस फैमिली, ये मेमोरी की लोकेशन है, इसमें ऑपरेंड पड़ा है, ये लो 02, लोड दिस 02 इन द एक्युमुलेटर। ये क्या है, ऑपरेंड का एड्रेस गिवन है, डायरेक्ट एड्रेस गिवन है जहां पर ऑपरेंड पड़ा है मेमोरी का। तो डायरेक्ट एड्रेसिंग मींस द ऑपरेंड इज प्रेजेंट इन मेमोरी एंड address of that operand will be present, will be given in the instruction. Address देख लो आप, operand का address 2501 है, तो 250 कहाँ पर है, instruction में किया है। So this means this is direct addressing mode. एक और example है, STA store accumulator 2502 लिख लो, store accumulator, this means store the content of accumulator on the memory location 2502. ये 2502 हो गया, ये लो यहां पे मैंने 03 स्टोर कर दिया। ये क्या है, ऑपरेंड डायरेक्ट एड्रेस गिवन है जहां पर मेरा ऑपरेंड स्टोर होगा जाता। तो ये क्या था, एड्रेस गिवन था जहां से हमने ऑपरेंड को रीड करना था, रीड करके एक्युमुलेटर में लोड करना था। ये एड्रेस मेमोरी का गिवन है डायरेक्ट, सर ऐड और एक्युमुलेटर के कंटेंट्स यहां पर स्टोर करना। हां जी सर, ऐड और सबट्रैक्ट भी तो इसमें आ ही सकता है। नहीं यार, कैसे ऐड, देखो जब ऐड मैं कैसे करूंगा, ऐड मेमोरी, ऐड विद रजिस्टर, ऐड विद मेमोरी, जहां फिर ऐड कंटेंट गिवन इन द इंस्ट्रक्शन, डेटा गिवन इन द इंस्ट्रक्शन। एबीआई इमीडिएट हो गया, ऐड ए कॉमा बी हो गया, ऐड ए कॉमा एम हो गया, बस यही है मैं कर सकता हूँ। विद द कंटेंट गिवन इन द इंस्ट्रक्शन डेटा, लिखने को आपको मैं जो भेजूंगा ना नोट, उसमें ये भी लिखा होगा, एड 008 ये शायद उनका 002 लिखा हुआ है। तो ये मेमोरी लोकेशन है, 008 इज द मेमोरी लोकेशन वेयर द ऑपरेंड इज प्रेजेंट। उस लोकेशन पे 008 के ऊपर जो डेटा पड़ा है ना, उसको हमने एक्युमुलेटर के साथ ऐड कर, बस मतलब कहने का वही है कि ये जो एड्रेस होगा ना, डायरेक्ट एड्रेस होगा मेमोरी का जहां पर हमारा ऑपरेंड पड़ा होगा। क्लियर? यस स्टूडेंट्स, any doubt? No sir. Next instruction, indirect addressing mode. Sir, जिसका effective address उसमें instruction में store नहीं होता। Yes. ये भी indirect addressing mode में भी क्या होता है? Operand in the memory. Operand in the memory. And the address given in the instruction is not the direct address of the operand. The address given in the instruction is the memory address. At that address, we further have memory address, and on that location, we have operand. क्यों पर क्या होगा हमारा operand होगा? अगर मैं लिख दूँ यहाँ पर, लिख दूँ कि add 008. अब 008 जो है ना, ये रहा, this is 008. इसके ऊपर एक और लोकेशन है 2501 है, तो ये बना रहा 2501. Means the address given in the instruction further has the address memory. At that address we get the object. Okay? This is indirect. मतलब जो address हमें given है ना instruction में, वो direct address नहीं है,
वो मेमोरी का एड्रेस है, उस एड्रेस के ऊपर एक और एड्रेस पड़ा है, उस एड्रेस के ऊपर क्या पड़ा है, ऑपरेंड पड़ा है. क्लियर? दैट इज इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड, इज कॉल्ड इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड. ठीक है भाई, इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो. यस स्टूडेंट, एनी डाउट? क्लियर है? यस सर. आज के लिए ये फिफ्थ हमारा लास्ट होगा, रजिस्टर एड्रेस. ये क्या होता है रजिस्टर एड्रेसिंग मोड? सर जिसके ऑपरेंड कहाँ पर होगा? रजिस्टर में. रजिस्टर एड्रेसिंग, देखो नाम से पता चल रहा है रजिस्टर एड्रेसिंग, आवर ऑपरेंड इन द रजिस्टर, आवर ऑपरेंड इन द रजिस्टर. इस केस में क्या होगा, रजिस्टर एड्रेसिंग केस में क्या होगा, ऑपरेंड विल बी इन द वन ऑफ द रजिस्टर. फॉर एग्जाम्पल एड ए कॉमा बी, मूव ए कॉमा बी. ओके, दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ रजिस्टर एड्रेसिंग इन दिस केस, आवर ऑपरेंड इन द रजिस्टर, आवर ऑपरेंड इन द रजिस्टर, वी नो नीड टू एक्सेस द मेमोरी. ऑपरेंड कहां पर है हमारा, रजिस्टर में, मेमोरी को एक्सेस नहीं करेंगे. इसका this means add the content of A register with the content of B register and store the result in the memory. Move A comma B means move the content of B register to the A register. तो हमारे operand कहाँ से ले रहे हैं हम? Register से ले रहे हैं. So that is called register addressing. I am again repeating 5 addressing mode. सर मेमोरी में सर एड हेलो हेलो हाँ जी बोलिए सर. मेमोरी में सेव नहीं कर सकते हो, मेमोरी मेमोरी जो एड ए बी सर जो नहीं नहीं वो फिर हमारा रजिस्टर एड्रेसिंग नहीं है. अगर मैं लिख दूँ मूव ए कॉमा एम, यस ऑपरेंड तो फिर भी हम मेमोरी से ले रहे हैं, ये इनडायरेक्ट हो जाए. हमारा डेटा कहाँ पड़ा हुआ है, मेमोरी में पड़ा है. यस सर, मेमोरी का एड्रेस हम किसी कहीं और से पिक कर रहे हैं, ये इनडायरेक्ट है. ओके, ये हमारा रजिस्टर एड्रेसिंग है. इन केस ऑफ फील्ड एड्रेसिंग मोड, डेटा प्रेजेंट इन द इंस्ट्रक्शन, इस तरह से लिख सकते हो ऑपरेशन कोड एंड डेटा. इमीडिएट एड्रेसिंग मोड, implicit addressing mode, data present in the operation code. For example, complement the accumulator, okay, and rotate accumulator left, rotate accumulator right. Direct addressing mode means operation code and memory address. This address will be the direct address of the operand. This is the operand address. Okay. And next is indirect address, means operation code, memory address. Further, on this address we have another address, that will be the effective address. Effective address, that will be the effective address. Register addressing mode, in a register addressing mode, our operand in the registers. Okay. These points are very important. मेमोरी लोकेशन कंप्यूट करने के लिए हम उनको, ठीक है, मेमोरी लोकेशन कैलकुलेट करने के लिए. हाँ जी हाँ जी, वो मैं बताऊंगा नेक्स्ट वीक. यस सर. ठीक है जी, अब नेक्स्ट मैं गोइंग टू लॉन्च पोल. अभी मैंने क्लास एंड नहीं की है तो बच्चे भाग भी गए, वो एब्सेंट कर देने मैंने सारे के सारे. क्लास का मतलब देखो, अभी मैं प्रेजेंट हूँ क्लास में,
डन सर। ये सारा पढ़ना है नेक्स्ट लेक्चर में, ये आपसे पहले तो मैंने ये आपसे सुनना है जितना आज हमने किया है। प्रोग्राम्स, चार प्रोग्राम्स, ठीक है, मेमोरी स्टैक, स्टैक ऑर्गेनाइजेशन और ये एड्रेसिंग नोड्स। यस सर।